ये आपके फोन की रिंगटोन तक को भी बोल सकता है। बस इसे सुना दो। इसका नाम है लायर बर्ड। ऑस्ट्रेलिया का ये भोला सा दिखने वाला पक्षी मिमिक्री आर्टिस्ट है। ये सिर्फ दूसरे पक्षियों की आवाज ही नहीं बल्कि अलार्म, कार हॉर्न और इंसानों की बोलने तक की आवाज को कार्बन कॉपी बना देता है। बस इसे एक बार सुना दो और फिर ये उसकी इतनी परफेक्ट नकल करता है कि साइंटिस्ट भी इसे सुनकर कंफ्यूज हो गए हैं, असली कौन सा है और नकली कौन सा है।